ये लीजिए सर तब तक आप। तो सर श्रीपद सर पहला क्वेश्चन तो मेरा सिंपल सा है आपसे, नहीं सर प्लीज आप आंसर ही सुनना है कि 7% इंटरेस्ट हमारा 7 सीजन, क्या यही रीजन था सर हमारे साथ कोलैबोरेट करने का? ये इसके अलावा कई सारे रीजंस हैं, इफ यू अलाउ मी आई कैन टॉक इट, प्लीज सर प्लीज प्लीज आई विल बी मोर कंफर्टेबल। सो वन इज ऑफ कोर्स दिस इज अ 7th सीजन, वी आल्सो आर ऑफरिंग 7% इंटरेस्ट टू आवर कस्टमर्स। 7 संगीत में 7 सुर होते हैं तो उस वहां भी 7 आ गया, 7 जन्म होते हैं, देयर आर मेनी थिंग्स व्हिच आर ऑस्पिशियस अबाउट द नंबर 7। आप जैसे बिग गोल्डन वॉइस लोगों को अपॉर्चुनिटी दे रहा है कि यू नो यू कैन शोकेस योर टैलेंट विद 7, वी आर ऑल्सो गिविंग एन अपॉर्चुनिटी टू पीपल टू अर्न हायर इंटरेस्ट रेट सो दैट दे कैन बाय नॉट डूइंग एनीथिंग द मनी कैन एक्चुअली अर्न देमसेल्व्स स्लाइटली मोर एज कम्पेयर टू सम अदर बैंक्स। और कई सारे रीजंस है बट आई थिंक वन ऑफ द बेस्ट रीजंस इज टू बी एसोसिएटेड विद मिस्टर रमेश रेशमिया जी एंड 7 इज आवर लकी नंबर। सो थैंक यू, आई कैन आस्क यू वन क्वेश्चन? यस सर। You're talking about 7. You're so fit. I'm sure you work out, right? Yes, I do, sir. So, do you work out 7 days a week? Because this kind of fitness, which is another level, you know. So, I personally feel that you have to, you know, I don't think you'll be able to tell the people, you know, not to work out 7 days a week. But 7 days a week is against the rules, actually. So there, how does 7 feature in your list? Well, it's a very interesting question. Let me be honest that I was not prepared for this question. And that's the way I think the media and the radio works, because I very strongly feel that you're so fit that this kind of fitness in, you know, I mean, usually we, because your work is in the offices and thoda khana peena niche ho jata hai, but jis level pe aap fit hai main aapko dekh raha hu ki 7 days a week workout karke jo actually trainers mana karte hain wo aap correct kuch kar rahe honge, I think fitness mein 2 din yoga karte honge, 3 din workout karte honge, 2 din, to wo 7 aapne usme jo maintain kiya hai wahi aapka result hai, to ye 7 kuch kamal karne wala hai, whether it is 92.7, whether it is are wow wow sir wow. So thank you so much. I think let me also think about it. But there are certainly 7 reasons that are the secret of my fitness. And thank you first of all. You're also equally fit. Yeah, thank you so much. Sir, bada main out of place bhi hoon. So sir, this was the one reason jiski wajah se. Acha, aap sabko batata hu. Abhi piche jab mile sir pehli baar Himesh sir se, to inhone ek wallet diya aur ek pen diya. Sir, wo line kya thi wo bataiye na. Wo wallet aur pen ke piche. इसके पीछे थिंकिंग हमारी ये थी कि पेन इज अ सिंबल ऑफ यू नो सिग्नेचर, तो वी आर होपिंग एंड यू नो वी रिक्वेस्ट मिस्टर रेशमिया टू ओपन एन अकाउंट विद अस, एंड वॉलेट इज द सिंबल ऑफ जो आपके 7% से आपको ज्यादा इंटरेस्ट मिलेगा, सो ऑफ कोर्स यू कैन सेव इट इन दैट। अरे सुपर, वाह वाह वाह, यू आल्सो हैव अ स्मॉल टोकन फॉर सर। वाओ, so this is an IDFC First Bank debit card which we want to present to you. Wow, it's a special card for us because it's customized to you. It's got something special. I think आपको एक बार दिखाने के बाद you will be able to you know understand. I'm very happy. What's special about it? Receiving such a special debit card and beautiful. Thank you. Wow. Wow. Come on, guys. So beautiful. Thank you so much. It's really really. And 12 on the numbers to be like. Yeah. Mind blowing. Super. But sir, I can see it. It's birth date. It's my birth date, and it's fantastic. And wow. What the only thing which I'm really looking for is one more thing I want from you is besides all this 7. We're talking about the number 7. 7 is supposed to be a very lucky number. I really am looking for 7 beautiful blessings that you can give me and I can give. Because 7 की बात है तो 7 सुर होते हैं, 7 रंग होते हैं, तो 7 हम हमेशा बोलते हैं कि मेरे लिए दुआ करना, मुझे लग रहा है कि आज आप मेरे लिए 7 बार दुआ करना, मैं आपके लिए 7 बार। क्या बात है, क्या बात है, क्योंकि हमारा ये सीजन 7 है, 7 नंबर को हम प्रमोट इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि 7 जो है हमेशा बहुत बहुत अच्छी चीजों से जुड़ी हुई चीज है, तो एक दिल से मेरी बात निकली। और वैसे भी मैं वो प्लान करके स्क्रिप्टेड चीजें बोलना मुझे थोड़ा मुश्किल लगता है, इसलिए मैंने आपको वही कहा कि मेरे दिल से निकला। थैंक यू सो मच। वाह, कमाल सर, गुड दिन। क्या नाम है सर? ये सर, इसके लिए एटीएम मशीन अलग से बनवाई आपने? कार्ड थोड़ा, कैन वी हैव पिक्चर्स नाउ?
We'll start from that side. We do. Yeah. All right. Thank you. Thank you. Thank you so much, sir. Thank you so much, sir. We'll just get the cake. Yeah. We'll just get the cake. Can you please have the cake here? So, cake cutting के साथ seventh season की अब हम लोग शुरुआत करने वाले. काफी बड़ा है. It's a beautiful cake which says IDFC First Bank Big Golden Boy Season 7. Superb, guys. A big round of applause for sir, super hit. Whole cake is here. Wow. Sir. Nah, yeah, these things when I hear, I heard good luck comes. So I don't know. Bahut achhi cheez hai. Abhi to sir, aap mujhe lag raha hai ki aap kaatenge to bahut hi achhi baat hai. Actually main na kabhi bhi cake honestly main sach keh raha hu main kabhi bhi cake katwata nahi. I'm sorry, kaatta nahi. But main always saath rehta hu. But sir, main chahta hu ki main yahi rahunga. Lekin aap please aap hi sir, abhi saath ki baat ho rahi hai to hum cake to kaatenge magar aapke saath rahenge. Are wah sir, wah pan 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 sir. Aap shayad to nahi. Come on sir, very nice. Ooh. Come on guys, तालियां बजती रहनी चाहिए. Big applause. Big boys. Super. But sir, जब आपने ये कह दिया तो fitness के नाम पर आज भले dieting टूट जाए, हम ये सात सुरों वाला केक जरूर खाएंगे. वाह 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 वाह. Now. Should we open it for Q&As? Yeah, you guys can set up your mics. So, yes. Thank you so much. शोज़ में या कहीं पे भी मुझे एक ऐसी आवाज़ की हमेशा ज़रूरत होती है जिसे मैं यूटिलाइज़ कर सकूं अपने फिल्मी गानों में या कोई भी गानों में. और एक अच्छी आवाज़ जब आपको मिलती है तो वो आपके कॉम्पोजिशन को नेक्स्ट लेवल पे लेके जाती है. बस उस कॉम्पोजिशन और उस आवाज़ का मेल होना चाहिए और वो मेल अच्छी तरह हो, उसकी वजह से हम लोग बहुत खुश हैं कि यहाँ पर मैं जुड़ा हूँ इनके साथ. और आप रजिस्टर कीजिए अपनी वॉइस को और बस अच्छे से अच्छे टैलेंट को अच्छे से अच्छा ब्रेक मिलना बहुत ज़रूरी होता है. आज कंपटीशन बहुत है, लोग बहुत ज़्यादा हैं जो इस फील्ड में आना चाहते हैं, लेकिन एक ज़रिया जब परफेक्ट तरीके से जुड़ जाता है और वो आवाज़ और वो संगीत का मिलन हो जाता है तो उस टैलेंट को कामयाब होने के लिए, स्टार बनने के लिए बहुत बड़ा मौका और फ़ायदा हो सकता है. जो आज IDFC फर्स्ट बैंक प्रेजेंट्स बिग गोल्डन बॉयज सीजन 7 वो मौका आपको दे रही है. तो प्लीज़ रजिस्टर ऑन www.bigfmindia.com/bgb पर. इस तरीके से आप बहुत अपने करियर को आगे लेके जा सकते हैं. अगर आप बहुत टैलेंटेड हैं, अगर आप गाते हैं, अगर अलग आवाज़ है, अगर आपके सुर पक्के हैं या आपको संगीत में यू नो रस है तो आप बहुत खूबसूरती से अपने यहाँ पर रजिस्टर करके जो 92.7 बिग एफएम ला रहा है ये आपके सामने ये कॉन्टेस्ट ये पूरे शो में आप उस लेवल पर पोजीशन हो सकते हैं कि इमीडिएटली आपकी जो एंट्री है वो फिल्म इंडस्ट्री में हो जाती है. और अगर संजोग बनता है और आप आगे जाते हैं शो में तो बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट आपकी करियर में आ सकता है. तो उसके लिए रजिस्टर करना पड़ेगा, उसके लिए आपको फुल ऑन अपना बेस्ट देना पड़ेगा
and that you should give, and it's a beautiful opportunity, and it was fun being here, and we are going to take it to the next level in this season. मेंटरिंग मेंटोरिंग में देखिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये होता है कि राइट गाइडेंस देना, जहाँ पर उसे कामयाबी मिल सके, उसके टैलेंट को राइट पोजिशन करना, राइट उसको गाना की जो परख होनी चाहिए कि फिल्म इंडस्ट्री में इवेंचुअली हम क्यों सिंगर बनना चाहते हैं, सिर्फ अपने घर वालों को सुनाने के लिए तो नहीं, हम दुनिया को अपनी टैलेंट दिखाना चाहते हैं, जिसके वजह से आपके घर वाले, आपके करीब वाले यू नो गर्व महसूस करें कि हाँ हमारे बच्चे ने ये कमाल का काम किया है, उसकी वजह से आपको, और ऑफ कोर्स खुद का सेटिस्फैक्शन हो. तो जो आपके जोन में आपको सेटिस्फैक्शन दे रहा है, उसमें करेक्ट एडवाइस देकर फिल्म इंडस्ट्री में क्या चलेगा, आपको ऑडियंस कहाँ ज़्यादा मिलेगी, आपकी कनेक्टिविटी क्या होनी चाहिए, आपकी आवाज़ किस तरह से ग्रूम हो सकती है, आपकी आवाज़ कौन से गाने को ज़्यादा सूट करती है, कौन से गाने को कम सूट करती है, आपकी आवाज़ में क्या कमी है, उसके मॉड्यूलेशंस किस तरह से होने चाहिए, उसकी सुरों की श्रुतियाँ किस तरह से लगती है, सुर पक्के होने के बावजूद भी सुरों की श्रुतियाँ कितनी इंपॉर्टेंट होती है, उसमें एटीट्यूड आपका गाने का करेक्ट होना चाहिए, उस गाने का जो एहसास है वो करेक्ट निकल के आना चाहिए, कॉम्पोजिशन कितनी चेंज करनी चाहिए वेरिएशन के नाम पे या कितनी नहीं करनी चाहिए, ये सारी बातें मैं उन्हें डेफिनेटली गाइड करूंगा और उनकी आवाज़ को नेक्स्ट लेवल पे लेके जाने की कोशिश करूंगा. मतलब रजिस्ट्रेशन के बाद प्रोसेस क्या होगा उनके लिए जो कि रजिस्टर्ड कर लिया उन्होंने अपनी वॉइस को भी दे दिया, इसके आगे की प्रोसेसिंग, इसके आगे की प्रोसेस हम और सारे पूरा पैनल जो है वो डिसाइड करेगा कि इनमें से कौन आगे जा सकता है, कौन यू नो उतना उसे किसी सबकी आवाज़ अच्छी होती है, लेकिन अच्छी के बावजूद कुछ आवाज़ ऐसी होती है जो सीखना, उसको और सीखने की ज़रूरत होती है, कुछ आवाज़ ऐसी होती है जो और आगे जा सकती है, कुछ आवाज़ जो बहुत ज़्यादा परफेक्ट होने के बावजूद भी जो कुछ पैरामीटर्स को नहीं सूट करती, वो पैरामीटर्स वो पैनल में और हम लोग सब मिलके डिसाइड करके देन वी विल टेक इट टू द नेक्स्ट लेवल. हमेशा टॉप 10 होता है और इस बार टॉप 7 है, सो वो कितना डिफिकल्ट होगा? ये तो सीजन 7 है एंड जजिंग करने के लिए डिफ़िकल्ट वाली बात से ज़्यादा मुझे ये लग रहा है कि मुझे और बेटर टैलेंट की हमेशा तलाश रहती है, बहुत नए किस्म की आवाज़ की तलाश रहती है, और बाय द ग्रेस ऑफ गॉड हमारा वक्त इस तरह से आ गया है कि नई नई आवाज़ एक्सेप्ट हो रही है, हर किस्म की आवाज़ एक्सेप्ट हो रही है. एक मॉडर्न दर्शन रावल को जब मैंने लॉन्च किया था तब उस खींच मेरी फ़ोटो में ब्यूटिफुली एक्सेप्ट हुई, तो अमंत्रिका को गोगो गोविंदा में एक्सेप्ट हुई, तो विनीत सिंह को जलते दिए में एक्सेप्ट हुई, तो पलक बिल्कुल क्लासिक प्रेम रतन और जुम्मे की रात दोनों अलग किस्म के गाने गाए तो एक्सेप्ट हुई, अकाशा सिंह खींच मेरी फ़ोटो में हुई, और रानू मंडल एब्सोल्युटली लता जी के जोन में आज के ज़माने में उस किस्म की कन्वेंशनल डिविनिटी वाली वॉइस भी एक्सेप्ट हुई. करेक्ट कॉम्पोजिशन उसे मिलना चाहिए, कैसे मिल सकता है, कौन सा गाना सूट करेगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट है. हमने कभी भी जगजीत जी को ये नहीं कहा कि आप हनी सिंह की तरह रैप करें, बट हनी सिंह अपनी जगह पर बहुत बड़े स्टार हैं, तो वो बहुत ज़रूरी होता है कि एक फ्रेश सिंगर जो एक स्मॉल टाउन से कहीं से भी आता है उससे पता नहीं होता है कि कौन सा गाना गाना, उसे जो अच्छा लग रहा है वो गा रहा है, बट उसकी आवाज़ को जो सूट करे, उसकी आवाज़ में कौन से पैरामीटर्स हैं और उसकी कौन सी रेंज बहुत कमाल है, वो बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी रेंज जाने. कितने सिंगर में एक रेंज ऐसी होती है जो करेक्ट सॉन्ग एंड करेक्ट नोट पर टैप की जाए तो वो सुपरस्टार है, और वही सिंगर अगर एकदम किशोरदा जैसा गाना गा रहा है तो वो करेक्ट नहीं है, लेकिन अगर वही सिंगर रफीदा का गाना गा रहा है तो बहुत ही कमाल है, और रफीदा वाला सिंगर जो है रफी जी जैसा वो किशोरदा जैसा गाना गा रहा है तो करेक्ट नहीं है. सो दैट इज़ क्योंकि हर आदमी वर्सेटाइल नहीं होता, ज़रूरी नहीं है कि 5 किस्म के गाने गाए वही ग्रेट सिंगर है, वो सिंगर बहुत इंपॉर्टेंट है जो हर किस्म के गाने तो गा सकता है लेकिन कुछ गानों को ऐसे गाता है जिससे कोई और नहीं गा सकता, क्योंकि जैसे ही वो होगा कि कोई और उसके जोन में स्टेप नहीं कर सकेगा, उसकी सक्सेस पक्की है, उसके जैसा वहाँ सक्सेस नहीं है, क्योंकि वैसा है तो फिर जैसा चलेगा नहीं, बट इसके जैसा कोई नहीं होगा. वो जोन हर आवाज़ में एक रेंज होती है, एक प्रोजेक्शन होता है, एक करेक्ट कॉम्पोजिशन होती है जो उसे ले जाती है, वो सारी चीज़ें मैं अपने एक्सपीरियंसेस से जितना मुझे नॉलेज है ह्यूमन लेवल पर और जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस फिल्म इंडस्ट्री में काम आता है उस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं डेफिनेटली उन्हें आगे लेके जाने की कोशिश करूँगा.
सर, जैसा कि आपने अभी कहा कि सलमान भाई ने आपको ब्रेक दिया था और कुछ दिन पहले ही अपने मूवी को प्रमोट करने उनके शो पे गए थे बिग बॉस हाउस में, सो उसका एक्सपीरियंस बताइए। देखिए, सलमान भाई ने हमेशा नए टैलेंट को बहुत आगे लेके गए हैं। मैं एक सीरियल प्रोड्यूसर ही रह जाता अगर वो मुझे आगे नहीं लेके जाते, तो उन्होंने मुझे ब्रेक दिया। और कई बातें सलीम अंकल ने मुझे ये बात हमेशा कही है कि भाई आपको जब प्लेटफॉर्म मिला तो आपको भी आगे लेके जाना चाहिए, और वही हम कोशिश करते हैं ऑन अ रेगुलर बेसिस कि भाई कोई भी आवाज़ अगर हमारे कंपोजिशन को सूट कर रही है तो वो छोटी है बड़ी है वो ना सोचकर हम उन्हें आगे लेके जाएं। ये ज़रूरी नहीं है कि अगर आपको एक सुपरस्टार आवाज़ की अपने कंपोजिशन की ज़रूरत है तो आप मत लीजिए। ऑफकोर्स उसको जब जिस कंपोजिशन की जो डिमांड है, कभी कभी एक कंपोजिशन की डिमांड होती है कि सुपरस्टार सिंगर ही चाहिए, तो लेना चाहिए, वहाँ न्यूकमर नहीं लेना चाहिए। और जिस कंपोजिशन की डिमांड एक न्यूकमर है उसमें न्यूकमर लेना चाहिए, चाहे वो न्यूकमर कहीं से भी आता हो। वो बहुत इम्पॉर्टेंट है कि आपकी क्रिएटिविटी ये डिफाइन करे कि आपका सिंगर कौन होगा। यही चीज़ मैंने उनसे सीखी है और यही चीज़ मैं बार बार अप्लाई करता हूँ, इसीलिए इतने नए लोगों को मौका दे सकता हूँ। और मेरी म्यूज़िक कंपनीज और सारी भी मुझे सपोर्ट करती है, बिकॉज वो गाने को राइट नहीं होंगे तो गाना भी फ्लॉप हो जाएगा और उनकी करियर भी। गाने के लिए जो वो राइट होंगे उन्हीं को करेक्ट सिलेक्शन करके आपको वो गाना देना है जिससे वो आगे बढ़े, ताकि सबको फ़ायदा हो। हैप्पी हार्डी और हीर के बारे में बताइए सर, जो आपकी अभी रिलीज होने वाली है। हैप्पी हार्डी एंड हीर के लिए मैं बहुत बहुत ही एक्साइटेड हूँ एंड आई एम वेरी वेरी हैप्पी विद द फिल्म। एक होता है कि आई एम पर्सनली हैप्पी विद द फिल्म एंड अभी 31st को जब आएगी पिक्चर तो मुझे इंतज़ार रहेगा कि आप लोगों को कितनी अच्छी लगती है फिल्म। एक लव स्टोरी बहुत टाइम से नहीं आई है, म्यूज़िक आप लोगों ने बहुत पॉपुलर कर दिया है, बट सिर्फ एक सुपरहिट म्यूज़िक या एक गुड लुकिंग फिल्म जो स्कॉटलैंड में शूट हुई है, बहुत स्टाइलिश फिल्म है, अच्छी दिखती है पिक्चर, सब अच्छे लग रहे हैं, वो नहीं है। बट एक बहुत खूबसूरत लव स्टोरी है, खूबसूरत प्रेजेंटेशन है और बहुत अच्छे परफॉर्मेंसेज हैं, और कुछ लेके जाएंगे एक स्मॉल टाउन से जो लड़की ही रंधावा की जो इट्स अ जर्नी इनटू वो वुमेन्स हार्ट, यू नो, कैसे वो ज़िंदगी को अपने लाइफ पार्टनर को देखती है। और ज़्यादातर लड़के आजकल फ्रेंड जोन बहुत हो जाते हैं, तो देखते हैं कि भाई फ्रेंड जोन वाला लड़के के पास फाइनली हीर रंधावा आती है यानी हैप्पी सिंह के पास, या वो हार्डी के साथ जाती है जो सक्सेस है। बिकॉज ज़िंदगी में कई सवाल खड़े होते हैं कि प्यार ही शादी की कामयाबी के लिए बहुत ज़रूरी है या फिर प्यार के साथ सक्सेस भी। ज़्यादातर लोग कहते हैं सिर्फ प्यार से ही काम चल जाता है। आई होप हमारी पिक्चर का क्लाइमैक्स यही हो, लेट्स सी। सर, आप बिग बॉस हाउस में गए थे तो ये भी खबर आ रही है आपने बहुत लोगों को ब्रेक दिया है, सो बिग बॉस 13 के कंटेस्टेंट आसिम रियाज है, उनको भी आप ब्रेक देने वाले हैं? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि मैंने आसिम को मिला है, मैं तो अपना कुछ टास्क उनसे करवाने गया था, वो मैंने किया, अपनी पिक्चर प्रमोट की भाई के साथ, उसके बाद ऐसा ब्रेक की तो इस वक्त कोई बात नहीं है। थैंक यू सर, थैंक्स। थैंक यू सर, थैंक यू।